सोचो ये दोनों को साथ मिला दिया जाए तो वो कितने भयानक और खतरनाक दिखेगा। और दोस्तों, हमारी वीडियो पसंद आई तो एक लाइक जरूर कर दें। मैं तो किसी का कसम नहीं दे रहा हूँ, आप लोग दिखा दो कि कसम नहीं देने से वीडियो में कितना लाइक आता है। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। और तुम लोग चाहते हो कि तुम्हारा भाई इसी तरह के वीडियो तुम लोगों तक पहुंचाते रहे तो सब्सक्राइब कर लो यार, एक क्लिक तो करना होता है। Thank you.